चलो जी, अब हमारा है नेक्स्ट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन तो बहुत ही बच्चों जैसा था। और मैं अभी जस्ट तुम लोग की क्लास स्टार्ट होने से पहले ही जस्ट पेपर देख रही थी। चलो जी, बताओ जी, क्वेश्चन नंबर 42 बच्चों वाला क्वेश्चन। इसीलिए मैं आपको याद है, मैंने आपको ये वाला डायग्राम भी 2 पार्ट्स में कराया था। एक बार एंजाइम वाला और ए ऑप्शन है इसका, तो ए ऑप्शन है, डी है इसका, ए ऑप्शन है, ए मैम। सच में ए है? यस मैम, सिट्रिक एसिड में 6 होते हैं मैम, और पी ऑक्सैलो एसिड में 4 होते हैं मैम, और ये एक काइनेटिक 4 में हम 5 होते हैं, 4 होते हैं मैम। अल्फा कीटो में 5। यस मैम। कौन सा मैच कर रहा है इसमें से? मैम ए ऑप्शन। ठीक है जी, मैंने एक्चुअली देखा नहीं, तुम्हारे भरोसे में ही बोल दिया है। ठीक है, चलो जी, आ जाओ जी। ये भी क्वेश्चन मुझे तो इजी लगा, बहुत ज्यादा टफ जैसा कुछ था नहीं इसमें। बताओ जी, क्वेश्चन नंबर 43। मैम जी कहाँ से शुरू है? मैम ए। यस मैम। अभी कोई और बच्चा कुछ तो पूछ रहा था, मेरे को समझ में नहीं आई उसकी आवाज। मैम मेरे में ऑप्शन और कुछ आए थे इस क्वेश्चन कहाँ से शुरू है? नहीं, यही ऑप्शन थी मेरे मोबाइल में। और तो ये वाला कर रहे हैं अभी के लिए, यही क्वेश्चन के ऑप्शन डिफरेंट आए थे, ऐसा था क्या? मैम पता नहीं, दूसरे क्वेश्चन वो ऑप्शन थे मेरे मोबाइल में। माइट भी, मैंने मतलब पीसीबी वाला ही है, पीसीएमबी वाले का पेपर अलग बन रहा है क्या? मतलब ये हम लोगों ने सोचा हुआ है इस बार कि 6 आवर्स और 12 आवर्स का पेपर अलग अलग होगा, बट इस बार से होगा, इस बार अभी तक तो नहीं हुआ है। चलो जी, कोई बात नहीं, फिलहाल तुम्हारा जो आंसर था दैट वाज करेक्ट, कि इसकी जो स्टेटमेंट 1 है वो ही करेक्ट है। कि स्टेटमेंट जो पहली है बिल्कुल सही कहा है उन्होंने, कि ग्लाइकोलाइसिस कहाँ होती है बच्चा जी? हमारी साइटोप्लाज्म के अंदर ही होती है, और जो एंजाइम प्रेजेंट होते हैं ग्लाइकोलाइसिस के, वो भी हमारे साइटोप्लाज्म में ही प्रेजेंट होते हैं, और ये एक कॉमन प्रोसेस है ना जी। चलो जी, आगे बढ़ जाओ। क्वेश्चन नंबर 44 बोले जी, बस 5 मिनट हम लोग क्या बोलते हैं 50 क्वेश्चन कर लेते हैं आज, और मतलब 50 तक आई मीन, और उसके बाद हम बढ़ जाएंगे अपने चैप्टर की तरफ। प्रोटॉन ग्रेडियंट है, प्रोटॉन ग्रेडियंट, हाँ जी बिल्कुल सही। द कीमियो-ऑस्मोटिक थ्योरी ऑफ एटीपी सिंथेसिस इन माइटोकॉन्ड्रिया इज बेस्ड अपॉन प्रोटॉन ग्रेडियंट। क्या कोई चीज मुझे थोड़ा सा आंसर का हिंट दे पाओगे? क्या था मनीषा, क्यों इसका आपने आंसर डी सेलेक्ट किया? मैम जो एटीपी सिंथेसिस होती है मैम, वो F1 में ही तो होती है मैम, वहाँ पे प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन दोनों होते मैम। नहीं, जो आपने आंसर दिया ना बच्चे, वो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग वाला था। इसका जो प्रोटॉन ग्रेडियंट से हम लोगों ने किया था ना, वो इसलिए किया था क्योंकि याद है क्या बोलते हैं, जब हम लोग क्या बोलते उसको पढ़ रहे थे, तो मैंने आपको बताया था ल्यूमेन में क्या हो जाता है, हाँ, प्रोटॉन के जो कॉन्सेंट्रेशन है वो बहुत ज्यादा हो जाती है, राइट? हाइड्रोजन आयन का जो कॉन्सेंट्रेशन था वो बहुत ज्यादा था। फिर उसके बाद यहाँ पे एक एटीपी सिंथेटेज नाम का एंजाइम लगा हुआ था, हाँ जी, F0 एंड F1। वही क्या कर रहा था, धड़ाधड़ इनमें से हाइड्रोजन आयन को लेके, 3 हाइड्रोजन आयन को एक बार में लेके क्या कर रहा था, सॉरी 2 हाइड्रोजन आयन को, 2 हाइड्रोजन आयन के 2 हाइड्रोजन आयन 2 हाइड्रोजन आयन ऐसे करके उसने लिए, और क्या बना दिया था, एक मॉलिक्यूल ऑफ एटीपी हमारा बना दिया था, राइट? थोड़ा सा याद आया? यस मैम। हमारा ये वाला लास्ट वाला था। चलो जी, आगे बढ़ जाओ। ए ऑप्शन है मैम इसका, पेरिफेरल मेम्ब्रेन प्रोटीन कॉम्प्लेक्स। पेरिफेरल मेम्ब्रेन प्रोटीन कॉम्प्लेक्स। चलो जी आगे। ड्यूरिंग पेपर तो सही था, इतना तो हार्ड नहीं है जो तुम लोग को, बहुत सारे बच्चों को लगा। मैम इसका डी था, ई ऑप्शन होगा मैम, CO2H2O प्लस एनर्जी। हाँ जी बिल्कुल सही। कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर एंड ह्यूज अमाउंट ऑफ एनर्जी हमारी रिलीज होती है, बिल्कुल सही। मैम इसमें जो लास्ट क्वेश्चन है मैम बहुत इंटरेस्टिंग है मैम, लास्ट का जो मैम था वो 60 क्वेश्चन। ओके, इसके बाद हम 50 करने के बाद हम 60 पे पहुंच जाएंगे। चलो जी, नेक्स्ट क्वेश्चन। सेलुलर रेस्पिरेशन इंक्लूड्स द वेरियस पाथवेज बाय व्हिच कार्बोहाइड्रेट्स अदर मेटाबोलाइट्स आर एटीपी। ए मैम। यार क्या बच्चों जैसे क्वेश्चन दिए हुए हैं। रेस्पिरेशन कैसा प्रोसेस है? एम्ब्रोलिक एंड एम्ब्रोलिक एंड एक्सर्ट। चलो जी, आप लोग को तो सारे के सारे ही आते हैं आंसर्स, मतलब मुझे नहीं लगा कि किसी भी बच्चे को किसी में भी डाउट हुआ अभी तक। बस ये एक क्वेश्चन करते हो तो बस सीधे 60 पे पहुंचेंगे। चलो जी, ये 2 आई मीन 50 तो टच कर लें एटलीस्ट। बोलो बोलो। Citrate synthetase, an enzyme of TCA, is located in A and B, C ऑप्शन। अच्छा, कोई ऐसा तो नहीं है जिसके पास वो
क्या बोलते हैं क्या बोलते हैं आंसर शीट। नो नो मैम। मैम। लास्ट टाइम ऐसा भी कोई बच्चा था ना क्लास में। चलो पता ठीक, नहीं मैम, होगा कोई। मैं था। निगम जी आप ही थे। नो मैम। तो अभी किसी ने तो बोला मैम मैं था। मैं था। अच्छा डोरेमोन जी, हाँ जी ये सब काम आप ही करेंगे। चलो जी रजत जी, नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन है आज के लिए, उसके बाद हम सीधे 60 क्वेश्चन, क्योंकि मनीषा जी कह रही हैं वहां पे, उसके बाद हम अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं, राइट। इतना बड़ा क्वेश्चन है भाई ये। सही है, फर्स्ट एंड थर्ड। फर्स्ट एंड थर्ड, ऑप्शन फर्स्ट एंड थर्ड ही मैं पढ़ लेती हूँ। द कंप्लीट ऑक्सीडेशन ऑफ पायरुवेट बाय स्टेप वाइज रिमूवल ऑफ ऑल हाइड्रोजन एटम्स with three molecule of oxygen, and थर्ड कह रहा है द पासिंग ऑन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स रिमूव्ड एज अ पार्ट ऑफ हाइड्रोजन एटम्स टू मॉलिक्यूल। कोई ऐसा बच्चा जो इस चीज को अपोज कर रहा है कि हाँ ये नहीं होगा। मैम सी होगा इसका। बी। सी होगा C। बच्चे जी इसका आंसर। द कंप्लीट ऑक्सीडेशन ऑफ पायरुवेट, रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन नहीं था ना, कार्बन डाइऑक्साइड रिमूव हो रहा था बच्चा जी। यस मैम। ऑक्सीजन कहाँ रिमूव हो रहा था? ये क्वेश्चन गलत ऑक्सीजन हो तो गया। रिमूवल था ही नहीं ना हमारे इसमें। लास्ट में जब सिर्फ ऑक्सीजन आया था, जब हम लोगों ने क्या किया था, वो ईटीएस कर रहे थे, उससे पहले ऑक्सीजन का तो कोई रोल ही नहीं था, सिर्फ कार्बन डाइऑक्साइड ऐड हो रहा था या रिमूव हो रहा था, याद है। यस मैम। चलो जी थर्ड वाला तो आपके अकॉर्डिंग ठीक था ही। चलो चलो चलो, मनीषा मैम एक क्वेश्चन और वो मेरे को वो मैम इसका डी ऑप्शन है मैम, मैम डी ऑप्शन है कैलकुलेशन 57। की ऑप्शन है 57 मैम, 60 का 57। क्या क्वेश्चन है? हाउ मेनी एटीपी मॉलिक्यूल्स कुड मैक्सिमली जनरेटेड फ्रॉम वन मॉलिक्यूल ऑफ ग्लूकोज। एक मॉलिक्यूल ऑफ ग्लूकोज, if the complete oxidation of 1 mole of glucose and water is 686 and the useful chemical energy available for phosphate bond is 12। ये भी बता दो भाई अपने दोस्तों को कैसे आया था ये। मैम इसमें कैलकुलेशन की थी मैम, 12 दे रखा है मैम, एक और वैल्यू दी थी इसमें। 686 दी हुई है। यस मैम, उसको डिवाइड कर दिया आ गया। ओके जी 686 को इससे डिवाइड कर दिया तो सीधे सीधे आपका आंसर जो था एटीपी का कैलकुलेशन आ गया। चलो जी अब हम करते हैं अपने चैप्टर पे। पहले आप लोग मुझे बताना कि आप लोगों ने कहाँ तक किया हुआ है, बिकॉज मेरे को जो बोला गया है, जस्ट एक सेकंड मुझे मैम कार्डियक साइकिल तक हो गया है। यस मैम। हाँ यस कार्डियक मैम। साइकिल तक हो गया। तो एक काम करते हैं, हम कार्डियक साइकिल की क्या बोलते हैं, थोड़ा सा रिवीजन को ही लेते हुए चलते हैं, यस मैम। है ना, यस तो मैम। थोड़ा सा बेटर रहेगा। जस्ट एक मिनट दीजिए। ओके जी कार्डियक साइकिल हमारी, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम भी उसी में आता है, राइट, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, या वो वाला पार्ट नहीं हुआ है अभी? अभी इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम नहीं बना। नाम सुना है या नहीं? यस मैम, ईसीजी। ईसीजी वाला, राइट। अच्छा तुम लोग को सैटरडे को आजकल क्या करवा रहे हैं, बिकॉज सैटरडे को मैंने सुना क्लासेस नहीं हो रही है। यस मैम मैम, रिवीजन क्लास है आज। यस मैम, रिवीजन क्लास 2-2 घंटे की। ओके जी तुम लोगों ने कहाँ तक किया, यहाँ तक, राइट। यस मैम। मैम ये दोबारा समझा दो आप कार्डियक साइकिल। नहीं पहले मुझे बताओ कि कहाँ तक हुआ, मैं दोबारा समझा दूंगी, कोई इश्यू नहीं है। पहले बताओ यहाँ कहाँ तक मैम ने आपको एग्जैक्ट इससे करा पहले दिया, मैम, इससे पहले। यहाँ तक करवा दिया था, जॉइंट डायस्टोल वगैरह तक। यस मैम। ठीक है चलो जी, तो हम करेंगे कैसे, जैसे हम अपने तरीके से करते थे, दैट मीन्स क्या, थोड़ा सा ग्राफ बना बना कर तुमसे क्वेश्चन पूछते पूछते। चलो जी जस्ट 1 सेकेंड दीजिए। कितने इसमें कौन कौन से इवेंट्स होते हैं, सबसे पहला क्वेश्चन। कार्डियक साइकिल के दो तो चलो मैंने बता दिए, इवेंट्स कौन कौन से पढ़े हैं आपने? मैम 2 ऑर्ट्रिक होते हैं, 2 वेंट्रिकल होते हैं। बच्चा जी मैंने ऑर्गन्स का नाम नहीं पूछा ना, ऑर्गन्स इन्वॉल्व नहीं पूछा, मैंने पूछा कौन कौन से इवेंट्स होते हैं। बहुत ही सिंपल सा आंसर है वैसे इसका, जैसे मैं बोलूंगी ना बोलोगे अच्छा मैम। डायस्टोल मैम, डायस्टोल और वो सिस्टोल। सही, सिस्टोल। सिस्टोल यस एंड डायस्टोल। क्या मतलब होता है इनका? मैम, सिस्टोल मतलब कॉन्ट्रैक्ट करेगा और डायसिस्टोल मतलब रिलैक्स करेंगे हार्ट। सिस्टोल मतलब होता है मैम कॉन्ट्रैक्ट करेगा, और डायस्टोल मतलब होता है मैम रिलैक्स करेगा, या फिर हम इसको क्या रिलैक्सेशन जो प्रोसेस है उसको भी कह सकते हैं। ये जो हमारा वाला प्रोसेस है, अच्छा हर्ट का जो ये प्रोसेस है ये किस टाइप का इवेंट है, कोई बता पाएगा? एक पर्टिकुलर ना एक छोटा सा वर्ड यूज करते हैं, चलो मैं आप लोगों को बता देती हूँ इस वर्ड का मतलब क्या है।
मायोजेनिक। कोई भी क्लास का जो होशियार बच्चा जो मुझे थोड़ा सा बता सके इसका मतलब क्या है। एक्चुअली मैंने सोचा था कि बहुत सारा चीजें इस चैप्टर में बताऊंगी, बट वही था कि हम लोग को क्या है, सिलेबस भी फटाफट Mastering. तो सारा चीजें पुराना तो नहीं करवा पाऊंगी। चलो, मायोजेनिक का कोई भी बच्चा मतलब, इसका मतलब होता है बच्चा जी, ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, ठीक है, याद रखना, सेल्फ रेगुलेटरी। ठीक है, कि उसको किसी और की मदद की जरूरत नहीं है, वो अपना काम खुद ही कर सकता है। बहुत कम टाइम होते हैं जब हमारा हार्ट जो है किसी और पे डिपेंड करता है, और किसी और पे कौन से, कुछ कुछ टाइप के जो हमारे क्या नर्वस सिस्टम्स हैं, कौन कौन से इन्वॉल्व हैं, कोई बताएगा? बोलो बोलो। तुम लोग अपनी क्या बोलते हैं, एनसीईआरटी नहीं पढ़ी क्या? बोलो जी। एनसीईआरटी में नॉर्मल दिया हुआ है ये। मैंने तुम लोगों से हमेशा से कहा है कि बच्चा जी अपनी एनसीईआरटी पढ़ा करो। ब्रेन के कुछ जो पार्ट्स हैं वो इसमें इन्वॉल्व होते हैं। कोई भी बच्चा क्लास में जो बता पाए, बहुत सारे बच्चे तुम लोग क्या वो बाहर से भी पढ़ रहे हो ना, आज क्लास की मुझे पता है जनसंख्या में मजा नहीं आ रहा है, बहुत ही कम बच्चे क्लास में। आई डोंट लाइक दिस स्ट्रेंथ। आपको ठंड लग रही है? मैम पीएनएस देखो जी, कोई बात नहीं। देखो, मैंने आपको क्या बताया कि हर्ट क्या है, मायोजेनिक है, मतलब क्या, सेल्फ रेगुलेटरी है। वो क्या करता है, खुद का जो चीजें हैं खुद से रेगुलेट करने के लिए कैपेबल है। ठीक है, किससे कह सकते हो, कैपेबल है। बट कभी कभी जब एक्सट्रीम कंडीशंस आती है ना, क्या कहते हैं इसे हम, एक्सट्रीम कंडीशंस में, ये हमारा है बच्चा जी नॉर्मल डेज का। ठीक है, जब हमारी एक्सट्रीम कंडीशंस आती हैं उस टाइम पे हमारा क्या, सीएनएस जो है, एंड हम इसको साथ साथ क्या सीधे सीधे कह सकते हैं कि कुछ कुछ जो स्टिमुलाई है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम का सीधे सीधे मतलब स्टिमुलाई से होता है। अभी शायद आपका नेक्स्ट चैप्टर है ये, नेक्स्ट या नेक्स्ट है नर्वस सिस्टम चैप्टर। ठीक है, तो सीधे सीधे क्या है, ये उसी से हमारे लिंक हो जाते हैं। अब मैम क्वेश्चन आता है कि कौन से इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं, तो बच्चे जी हमारे यहाँ पे कौन सा पार्ट है, सबसे पहला आता है, बड़े बड़े शब्दों में याद रखना, मेड्यूला ऑब्लोंगेटा। क्या कहते हैं इसे? मेडुला ओबलॉन्गेटा। मेडुला ऑब्लोंगेटा। तुम्हारे मैम का प्रोनाउंसिएशन थोड़ा खराब है, वो तुमको सही प्रोनाउंसिएशन पता होना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट हमारा कौन सा आ जाता है बच्चा जी, उसका नाम है वैगस नर्व। ठीक है जी, और लास्ट आते हैं हमारे क्या, उसका कोई नाम नहीं है, बट हाँ आपको पता होना चाहिए, हार्मोनल रेगुलेशन जो है वो होते हैं उस टाइम पे, बट कौन सा टाइम पे, एक्सट्रीम कंडीशन में। अगर हमारे पास चैप्टर के अंत में टाइम बचा तो हम इसके बारे में जरूर पढ़ेंगे। अच्छा, अभी तक आप लोगों ने इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम किया नहीं है, बस ये कह रहे थे ना, बस एक बार देख लूं है आपके में। अच्छा है आगे, अभी इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ आएगा। चलो जी, अब तुम लोग कह रहे थे कि हम लोग क्या करें, एक बार हर्ट को दोबारा से पूरा का पूरा क्या रिवाइज कर ले, राइट? यही चाहते थे? यस मैम। पूरा साइकिल जो है कहाँ से स्टार्ट हुआ और कहाँ पे क्या पास हो रहा है। इसके लिए इसका मतलब हम लोग को डायग्राम बनाना पड़ेगा एक बड़ा सा, या फिर ऐसे ही स्टार्ट कर लें, क्यों जी? यस मैम, ऐसे स्टार्ट कर लो। ऐसे स्टार्ट कर लें, तो हम स्टार्ट करते हैं कहाँ से, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आएगा सबसे पहले यस मैम। हर्ट में। Yes, ma'am. यस मैम। फटाफट से बोलते जाओ। सबसे पहले हमारे हर्ट में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है वो एंट्री मारेगा। ठीक है, कहाँ पे मारेगा एंट्री? वेना केवा के द्वारा Right. राइट आर्टरी। Right arterial. ये Arterial. है, Right arterial. यस ठीक। मैम। किसके थ्रू? वेना केवा। इंफीरियर या सुपीरियर वेना केवा कहते हैं। ठीक है, यस मैम। इंफीरियर और सुपीरियर वेना केवा। चलो जी, आगे कहाँ जाएगा? राइट आर्टरी। वेट्रिकल में जाएगा। राइट आर्टरी, फिर राइट वेंट्रिकल, जाएगा राइट एट्रियम में, बिल्कुल सही। फिर राइट वेंट्रिकल। राइट एट्रियम, बिल्कुल सही कहा बच्चा जी। अब राइट वेंट्रिकल। अब राइट एट्रियम से कहाँ जाएगा? राइट Right वेंट्रिकल। Right ventricle में. किसके थ्रू जाएगा, सबसे इंपॉर्टेंट, ये क्या बोलते हैं? ये मैंने लिख दिया राइट वेंट्रिकल। ठीक है, बिल्कुल Yes. सही आपने आंसर दिया।
कि हाँ जी मैम ये राइट वेंट्रिकल में जाएगा, बट क्वेश्चन अराइजेस कि ये किसके थ्रू जाएगा। मैम बाइकास्पिड। वो तो बॉल है बाय का। मैम हाँ, तो उसी के थ्रू तो वॉल्व जाएगा। का ही नाम लेना है हमने, यस मैम। ट्राइकास्पिड वॉल्व्स के। यस मैम। ठीक है, ये भी आपने सुना होगा ना कि जब Yes, ब्लड ma'am. फ्लो होता है तो वो वॉल ऐसे करके खुलती है, ओपन फिर हो वो जाती खुलती है, राइट? सुना है या नहीं सुना है अभी है। तक? yes ma'am, तो ये आ गई हमारी, तो आज मेरा वायर, चलो ये आ गई हमारी राइट वेंट्रिकल में। अब राइट वेंट्रिकल में कहाँ से आई? ट्राइकास्पिड। लेफ्ट वॉल्व से। ठीक है, अब हम इसको पहुंचा देते हैं कहाँ पे, कहाँ पे, कहाँ पे? पल्मोनरी आर्टरी। सेमिनल। वॉल्व से ये जाएगा, बिल्कुल सही, पल्मोनरी वॉल्व, ये लिख दिया हमने पल्मोनरी वॉल्व। कहाँ जाएगा ये? पल्मोनरी आर्टरी। हाँ लेफ्ट पल्मोनरी आर्टरी। पल्मोनरी आर्टरी, यहीं पे लिख देते हैं छोटा सा पीए लिख देते हैं, समझ में आ जाएगा, राइट? यस मैम। पल्मोनरी आर्टरी, इतना बहुत है। ठीक है, पल्मोनरी आर्टरीज में आ गया। अब यहाँ पे क्या होगा पल्मोनरी आर्टरीज में आने के बाद? लंग्स का ऑक्सीजन। रहेगा वहाँ से। नहीं से ऑक्सीजन। बिल्कुल सही। ये अभी तक जितना चला आ रहा था बच्चे जी, क्या चल रहा था? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। डीऑक्सीजनेटेड ब्लड था। अब यहाँ पे आ गया हमारा लंग, लंग ने क्या कर दिया उसे? ऑक्सीजन। प्योरीफाई। हाँ ठीक है, ये रहा लंग्स, लंग्स ने इसमें लोड कर दी हमारी ऑक्सीजन, इसका एरो बन गया गलत हमारा। ठीक है, ये आया यहाँ से, इसने, इसके पास कार्बन डाइऑक्साइड था, यहाँ पे जैसे ही ऑक्सीजन मूवमेंट लोड हुई ये क्या बदल गया मैम? ये हमारा हो गया मैम ऑक्सीजनेटेड ब्लड। कैसा ब्लड है ये? ऑक्सीजनेटेड। अब ये कहाँ एंट्री मारेगा? पल्मोनरी वेन में। लेफ्ट आर्टरी। इतनी जल्दी लेफ्ट आर्टरी में काहे पहुंचा रहे हो भाई? नहीं मैम, पल्मोनरी वेन्स, पल्मोनरी वेन्स। हाँ जी, पहले पहुंचेगा Yes. ये पल्मोनरी वेन्स के पास। ठीक है, पल्मोनरी वेन्स, ये रही पल्मोनरी आर्टरी। ध्यान से देखना है कि कहाँ से कौन आ रहा है। ठीक है, पल्मोनरी वेन से कहाँ पहुंचेगा? अब पहुंचेगा ये लेफ्ट। पल्मोनरी लेफ्ट आर्टरी। लेफ्ट आर्टरी। यस। क्या बोल रहे हो? ऑरिकल। ऑरिकल। यस। लेफ्ट एट्रियम। ठीक है, यस मैम। अब वेंट्रिकल। Left ventricle. लेफ्ट वेंट्रिकल। बाइकास्पिड वॉल्व के थ्रू। बस खत्म कहानी। ओटा में भी तो जाते हैं हम इसके बाद। आयोटा में क्या? जाके फिर बॉडीज पार्ट में चल जाते हैं। बिल्कुल सही जी मैम। इसके बाद ये जाएगा अयोर्टा में, कौन सा कलर ले लें? ब्लू। और फिर यहाँ से डिस्ट्रीब्यूट होगा कहाँ? पूरी की पूरी बॉडी। बॉडी पार्ट्स में। ठीक है, इसका मैं बहुत ही अच्छा सा, अगर डायग्राम मेरे पास टाइम मिला तो मैं आपको दोबारा से इसको बना दूंगी। डोरेमोन जी ऐसा तो बिल्कुल नहीं हो सकता कि रिपीट कर सके, 10 मिनट लंबा सा डायग्राम है और आप चाहते हो कि मैं एक बार आपको दोबारा करूं। एंड ऑफ द क्लास में हम एक बार इसको देख लेंगे, बिकॉज आपको आज की क्लास में आई गेस, या फिर कितनी, 4th क्लास है इस चैप्टर की, है ना? यस मैम। तो आज की क्लास में कायदे में आपका जो ये चैप्टर है खत्म होना चाहिए। तो मैं एंड ऑफ द क्लास में एक बार देख लूंगी, अगर टाइम बचता है हमारे पास तो इसको दोबारा से रिपीट कर देंगे। बट आज का जो हमारा मेन क्लास होता है वो स्टार्ट होता है यहाँ से, और ऑलरेडी हमारा कितना हो गया? 7:24 जो है हो चुका है। कार्डियक साउंड्स के बारे में हम लोग बात करेंगे, कौन कौन से 2 साउंड्स हमारे निकलते हैं, लास्ट में रिपीट कर देंगे अगर टाइम होगा तो। ठीक है, ऐसे मैंने सोचा तो था, बहुत ही अच्छा था, मेरे पास एक इंटरेस्टिंग सा डायग्राम भी था, बट लेट्स सी कितना हो पाता है। ठीक है, पहला जो साउंड हमारा हार्ट प्रोड्यूस करता है दैट इज क्या? हमारा डब। अभी जब मैं आपको डायग्राम एक बार, सॉरी, फ्लो चार्ट आपको बता रही थी, तभी मैंने आपसे क्या कहा था कि पता है जब हमारा ब्लड जो होता है वो जब फ्लो करता है ऊपर से नीचे में ट्राइकस्पिड वॉल्स या बाइकस्पिड वॉल्स में, तभी क्या होता है, यही जो वॉल्स हैं यहीं से मैम साउंड आती है लफ्ज की। कॉन्ट्रैक्ट करने के बाद इन्हीं से हमारा क्या जो है साउंड जनरेट होती है। बिल्कुल सही बात है। तो जो पहला साउंड जनरेट होता है एज अ रिजल्ट ऑफ व्हाट? एसोसिएटेड विद द क्लोजर ऑफ, जब ये हमारा ट्राइकस्पिड वॉल्व एंड बाइकस्पिड वॉल्व जो है ये हमारी क्लोज होती है, तब ये हमारा पहला साउंड जो है लब वो हमारा जनरेट होता है। दूसरा आता है साउंड हमारा डब। डब कब आता है? ये सेकंड हर्ट साउंड है, सेमिनार बॉल से जब निकलती है, एसोसिएटेड विद द क्लोजर ऑफ सेमिलुनर वॉल्व। अच्छा, इसके अलावा भी कोई साउंड आता है क्या हर्ट में? नो मैम। श्योर हो? बिकॉज मैंने तो सुना है इसके अलावा भी, सो सॉरी, जो है एक
साउंड आता है हमारे हर्ट में? बोलो बोलो। मैम हमने यही दो सुनी है, उसकी बात पता नहीं। नहीं, मेन तो ये दो साउंड्स हैं, बिल्कुल सही कहा आपने। बट जैसे ना क्या बोलते हैं, जब होता है ना लोगों को हर्ट की डिसीज वगैरह हो जाती है, तो उस टाइम पे क्या एक अलग सा साउंड आता है, तो मैम वो हार्ट अटैक के टाइम। एकदम से तुम मनीषा हार्ट अटैक में मत पहुंचो। मतलब बहुत लोगों को बहुत सी बीमारी भी होती है ना हर्ट से रिलेटेड, यस मैम। तो सीधे लोगों को हार्ट अटैक में पहुंच जाएगी। बोलो बोलो बोलो, कोई भी बच्चा क्लास में, या फिर यही दोनों सिर्फ इंटरेक्ट करेंगे आज क्लास में और कोई बोलेगा ही नहीं? एक वर्ड है ना, आप लोग कभी सुनोगे, इसको हम कहते हैं ना गर्गलिंग वर्ड, गर्गलिंग साउंड। ठीक है, ये तब आता है जब हमारे हर्ट में क्या होती है, कुछ ना कुछ जो है प्रॉब्लम आ जाती है। ठीक है, उस टाइम पे हमारे क्या बोलते हैं हर्ट में कहते हैं, इसके अलावा ये लब और डब के अलावा भी क्या ये वाला जो साउंड है कंटिन्यूअसली आ रहा है। ऑडियो वीडियो स्लाइड तीनों की तीनों चीजें क्लियर है ना बच्चा जी? यस मैम। Yes, ma'am. ठीक है, चलो जी, इसके बारे में ये लिख दो यहाँ पे, बस थोड़ा सा लिख देती हूँ मैं कि जस्ट 1 सेकेंड, कि मैम जो थर्ड साउंड आता है ना, दैट इज योर गर्गलिंग साउंड। ठीक है, यही सब जो क्वेश्चंस होते हैं ना बच्चा जी, यही सब आपको थोड़ा सा क्या करते हैं, आपकी बाकी जो क्लास है उससे थोड़ा सा अलग बनाते हैं। या फिर इसको हम ना क्या लिक्विड रशिंग भी कहते हैं, देखा जाता है लिक्विड रशिंग। और ये आपको पता चल गया है कि ये कब आता है हमारा, इसको हम कैसे ऐसे नोट बना के लिख लेंगे। हाँ जी, मोस्टली क्या मरीज पेशेंट्स में होते हैं, बिल्कुल सही। शिवम जी, आज आपका नेटवर्क बहुत प्रॉब्लम दे रहा है क्या? बिकॉज आई कैन सी आप बार बार ज्वाइन कर रहे हो, बार बार एंड हो रहा है, बार बार ज्वाइन कर रहे हो, बार बार एंड हो रहा है। चलो जी, और हर्ट का आपको पता है कि वो बहुत ही पुराना डिवाइस आजकल तो हर जगह पे दिखता है, डॉक्टर्स लगा के घूमते हैं, तो वो हमारा है स्टेथोस्कोप, जिससे हम करते हैं। अब आता है आज की क्लास का बहुत ही इंपॉर्टेंट वाला पार्ट, जिसको हम कहते हैं इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। इसको पहले मैं आपको एक बार कराऊंगी स्लाइड से, उसके बाद हम इसे करेंगे जैसे मैं करवाती हूँ, ठीक है? बट आपको क्या है, इसकी सारे के सारे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ना, मोस्टली जो चैप्टर में क्वेश्चन आते हैं वो आते हैं यहीं से, ग्राफ से। ठीक है, ये आपको दिख रहे होंगे 5 पॉइंट्स, बट एक्चुअल में ये आपको मिलेंगे, सॉरी 3 पॉइंट दिख रहे हैं, बट एक्चुअली में आपको मिलेंगे ये 5 से 6 पॉइंट्स। ठीक है, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा। आपको सबसे पहले तो क्या ये चीजें रटी होनी चाहिए। थोड़ा सा इसको ऊपर करते हैं, ये रहा, देखो ये रही पी वेव। हल्की पी वेव आपको पता है बहुत छोटी सी उठती है। ठीक है, ये रही हमारी पी वेव। उसके बाद अगर आप देख सकते हो तो यहाँ पे क्या क्यू आर एस, ये तीनों मिलके एक वेव बनाती है, या इसे हम क्या कॉम्प्लेक्स कहते हैं। इस पर्टिकुलर को क्या हम एक कॉम्प्लेक्स कहते हैं। और फिर आती है लास्ट में टी। बट आपको बड़ा सरप्राइजिंग लगेगा कि मैम यहाँ पे भी एक छोटी सी वेव आती है। कोई बच्चा जो इस वेव का भी नाम जानता हो? तुम लोगों ने अच्छे चैप्टर अच्छे से पढ़ा नहीं है ना अभी अपनी क्लास में? नो मैम। यार पता है, जब मैं कि तुम्हारे स्कूल में थी ना, तो मेरे को सबसे अच्छा जो चैप्टर लगा था ना वो यही लगा था, बेस्ट। बिल्कुल सही विशाल जी ने कहा कि मैम यहाँ पे एक छोटी सी और वेव आती है जिसका नाम होता है ब्लू वेव। एक्चुअली विशाल जी आज पता है क्या है ना, मेरा फोन, मेरी जो जगह है ना वो थोड़ी सी चेंज हुई है, तो मेरा फोन इधर की जगह अब इधर है, तो इधर मैं क्या बहुत ही कम जो है नजर मार पा रही हूँ, इस वजह से ऐसा हो रहा है। ठीक है, अभी पहले क्या है, पहले तो जैसे आपके में बुकिश लैंग्वेज दी हुई है वैसे की वैसे नहीं, मेरा नेट अब बिल्कुल एकदम परफेक्ट, जिसे कहते हैं ना परफेक्ट वाला रन करेगा। मैं क्योंकि जस्ट सामने बैठी हूँ नेट के। ठीक है, अब जैसे लोग पहले होते थे ना हमारी क्लास में, कौन, अक्षत जी भी इसी क्लास में जुड़ते थे ना तुम लोग के बैच में, या कोई और बैच था उनका? नो मैम, हमारी बैच में नहीं थे। अच्छा, एक उनको वो जैसे ना, जैसे वो नहीं होते क्या बोलते हैं टिपिकल सास टाइप के लोग वो हमेशा, मैम आज आपका नेटवर्क सही है? हाँ जी बिल्कुल सही है नेटवर्क आज। चलो जी, पहले आ जाओ क्या है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम के बारे में। ये रहा इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, और इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम दोनों के दोनों क्या है, अलग चीज है। कैसे अलग है? नाम से सोचो, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ, ग्राफ मतलब क्या हो गया, एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन हो गई। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम वो एक पर्टिकुलर डिवाइस जिससे हम जो ये ईसीजी है वो निकालते हैं। ठीक है, चलो जी, तो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी। अच्छा, ये इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी कहाँ होती है?
तुमने वर्ड तो सुन लिया, डेफिनेशन भी याद हो गई कि मैम हर्ट में एक इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी हॉस्पिटल होती है, कहाँ होती है? आगे हाँ मैम हॉस्पिटल में हॉस्पिटल ये मैंने ये थोड़ा ना पूछा टेस्ट कहाँ हो रहा है, मैंने पूछा कि इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी एक होती है हमारे, क्या बोलते हैं हम, कहते हैं ना हमारी बॉडी, क्या बोलते हैं, हर्ट में एक कार्डियक साइकिल इम्पल्स जनरेट होता है, तो वो कहाँ पे होता है, किस पर्टिकुलर पॉइंट पे? मैम कार्डियक साइकिल में जो सेंटर में ये तुम लोग का ना होमवर्क है, इसको एक बार करके आना कि मैम हमारा, चलो मैं वैसे बता देती हूँ, साइनस होता है, साइनस नाम सुना है? यस यस मैम मैम ठीक है, यस मैम वहीं पे होती है साइनस एट्रिस में। थोड़ा पढ़ के आया करो भाई, पता था ये चैप्टर ये होना है हमारा। चलो आ जाओ फिर आगे। अब क्या है, मैंने आपको बताया कि ये हमारे पास 3 वेव्स हैं, पहला कॉम्प्लेक्स है हमारा टी, दूसरा है QRS और लास्ट है हमारा T, और मैंने आपको बताया एक हमारा UV होता है। अभी मैं आपको बताऊंगी कि एक्चुअली में होता क्या है। अब इन्होंने बोला क्या है कि P वेव में क्या चल रहा है, अभी के लिए ना सिर्फ आप इसके वर्ड्स को सिर्फ रट लो, मैं एग्जैक्ट आपको बाय द एंड ऑफ द क्लास तक समझा दूंगी कि यहाँ पे हो क्या रहा है, सिर्फ अभी के लिए वर्ड्स आपको समझने हैं। P वेव रिप्रेजेंट द इलेक्ट्रिकल एक्साइटेशन। अब एक्साइटेशन को हम कहेंगे डीपोलराइजेशन, ये वर्ड भी आपको समझ में आना चाहिए। किसका डीपोलराइजेशन हो रहा है? आर्टरी, आर्टरी ठीक है, आर्ट्रिया का हमारा, लीड्स टू द कॉन्ट्रैक्शन ऑफ बोथ द आर्ट्रिया। ये जो इलेक्ट्रिकल एक्साइटेशन हुआ, इसका मतलब क्या, देखो कोई भी वर्ड आप लेके चलो, इलेक्ट्रिकल एक्साइटेशन, रिलैक्सेशन, देखो जैसे आपको पता चला कि ये डीपोलराइजेशन है, दूसरा वाला अपने आप जो इसका नॉर्मल स्टेट होगा उसको क्या कह दोगे आप? अगर हमारा एक्साइटेशन डीपोलराइजेशन वर्ड हो गया, तो रिलैक्सेशन वाले को हम क्या कहेंगे, या नॉर्मल स्टेट को क्या कहेंगे? रिपोलराइजेशन रिपोलराइजेशन, ठीक है। चलो जी, पहला आपको समझ में आ गया कि पी वेव में क्या हो रहा है मैम, इलेक्ट्रिकल एक्साइटेशन या डीपोलराइजेशन होता है हमारे आर्ट्रिया का। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इससे क्या होता है कि दोनों के दोनों हमारे जो आर्ट्रिया है वो कॉन्ट्रैक्ट करने लगते हैं। फिर आता है हमारा क्या, जस्ट 1 सेकेंड, फिर आता है हमारा QRS कॉम्प्लेक्स। यहाँ पे क्या हो रहा है मैम, यहाँ पे हो रहा है डीपोलराइजेशन ही हो रहा है, यहाँ पे भी एक्साइटेशन ही हो रहा है, बट किसका, यहाँ हो रहा है वेंट्रिकल आर्ट्रिया का, यहाँ हो रहा है ventricle का, which initiates the ventricular contraction। इसकी वजह से क्या होता है, ventricular contraction। इसको आप ये लिख सकते हो arterial contraction, है ना, इसको लिख सकते हैं हम लोग इस वाले को arterial contraction या नहीं? यस मैम बिल्कुल लिख सकते हैं, ठीक है। चलो जी, the contraction starts shortly after Q and marks the beginning of systole। अब मैम यहाँ पे कैसे लिंक करना है, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। आज की क्लास में अगर हमारे पास नहीं हुआ तो हम इसकी एक और क्लास लेंगे, बट यस ये वाला जो पार्ट है बहुत ही बेस्ट तरीके से करेंगे पूरा, बिकॉज इसी से आपके क्वेश्चंस आते हैं कि हमारी पी वेव कब उठी। इसको पता है कहाँ से लिंक करोगे, सीधे सीधे आप लिंक करोगे आपके जो हार्ट में ब्लड फ्लो चल रहा है उससे, ठीक है। अब कैसे करेंगे, अभी के लिए बस इतना समझ लो, बाकी मैं आपको कल एक चार्ट बना के लाऊंगी तब आपको समझाऊंगी, बिकॉज अभी चार्ट बनाऊंगी तो वही खामखा हमारा टाइम वेस्ट होगा। आज हम ट्राई करते हैं कि ये चैप्टर जितना दिया हुआ है इसमें वो पूरा खत्म करते हैं, ठीक है। टी वेव आता है हमारा, टी वेव हमारा क्या है, फिर से रिटर्न ऑफ वेंट्रिकल्स फ्रॉम कहाँ पे, एक्साइटेड स्टेट से नॉर्मल स्टेट पे, एंड द एंड ऑफ टी वेव मार्क्स द एंड ऑफ सिस्टोल। यहाँ पे क्या हुई, बिगिनिंग हुई सिस्टोल की। देखो छोटे मोटे पॉइंट्स तो तुम लोग खुद से भी लिख सकते हो। पहला पॉइंट यहाँ पे लिख सकते हो डीपोलराइजेशन ऑफ आर्ट्रिया, और इसकी वजह से क्या हुआ, कॉन्ट्रैक्शन ऑफ दोनों आर्ट्रिया। बिल्कुल क्लियर। QRS में क्या हुआ, डीपोलराइजेशन हमारा हुआ वेंट्रिकल्स का मैम, इससे कि हमारा क्या हुआ, वेंट्रिकुलर इंटरेक्शन कॉन्ट्रैक्शन हुआ, ये आर्टिकुलर कॉन्ट्रैक्शन, ये वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन। यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन के बाद ही क्या हुआ था, तीसरा पॉइंट जो लिखोगे दैट इज योर बिगिनिंग ऑफ सिस्टोल, ठीक है। फोर्थ में आ जाओ, इसमें क्या जाता है, सॉरी थर्ड में टी वेव में, टी वेव में क्या हो रहा है, रिपोलराइजेशन से नॉर्मल में आ गया, मतलब क्या, रीपोलराइजेशन हो गया, और दूसरा क्या हो गया, सिस्टोल का एंड हो गया, बस खत्म, ठीक है। एक बार ये देख लो जी आपका कहानी एक्चुअली में क्या जा रही है, बट इसको एक बार करने से पहले ना आप लोग क्या, ठीक है थोड़ा सा टाइम तो है ही, कितना है, एक पेजेस देख लो एक बार, 1 2 3 4 5 6 7 8, कोई नहीं 7 8 पेज ये हो जाएगा हमारा, डोंट वरी।
जितना कर रहे हैं एटलीस्ट उतना तो कर लो। देखो जी, मैं आपको जो समझाना चाह रही हूँ वो है हमारा ये। पहली बारी क्या वेव आ रही थी, तो हमने Yes. वेव जैसी बना ली। ये थोड़ा सा नीचे होता है कंपैरेटिवली इसके, ठीक है, हमेशा अपने आगे के फ्यूचर के लिए याद रखना, ठीक है। ये रहा टी और यहाँ पे इसके आगे एक हल्का सा आता है ये हमारा यू, ठीक है जी। चलो जी, ये है हमारा क्या पी वेव, और ये हमारा क्या क्यू QRS एस। S. इसको हम क्या कहते हैं, कॉम्प्लेक्स कहते हैं मैम। ये है हमारा पी क्यू आर एस पी वेव, वेव्स को हमने सर्कल कर लिया है, और लास्ट हमारा यू वेव, ठीक है जी। अब आ जाओ जी कि इसके एग्जैक्ट नेम क्या है, ठीक है। सबसे पहला जो आप लेके चलते हो वो क्या लेके चलते हो मैम, इसको हम कहते हैं पी वेव। बिल्कुल सही कहा। क्या क्या हो रहा था यहाँ पे, चलो बताओ जी, ऐसे ही याद होगा आपको। पी वेव में क्या हो रहा था हमारा, depolarization of artery. कॉन्ट्रैक्शन हुआ था मैम। एट्रियल, कृष्ण मैं एक काम करती हूँ, फोन को रखती हूँ यहाँ पे, है ना, तब थोड़ा शायद आप लोग के जो कमेंट्स वगैरह हैं वो मैं देख सकूं, बस गिरे ना मेरा। पॉज हो गया क्या ये, आपके सबके में नहीं, वीडियो पॉज नहीं। चलो, इसको हमने कहा है, नाम दिया है और एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन। दूसरा हमने क्या बोला था इसके लिए, Depolarization of artery. Citation. बिल्कुल सही, डीपोलराइजेशन ऑफ एट्रियल, करेक्ट, ठीक है। अब जो आता है ना बच्चा जी, इसको हम पता है क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं, कोई बताएगा इसका नाम, नहीं बताएगा, कोई बात नहीं जी, मैं बताती हूँ आपको। इसको हमने नाम दिया है बच्चा जी पी आर सेगमेंट। क्या कहा जाता है इसे, PR segment. आर सेगमेंट। क्यू का यहाँ पे कोई भी जिसे कहते हैं लेना देना नहीं है। यहाँ पे क्या होगा, फॉर द टाइम ऑफ, ये किस टाइम पे होगा, इलेक्ट्रिकल इम्पल्स जब हमारी बॉडी में जनरेट हो रहा होगा। इलेक्ट्रिकल इम्पल्स क्या कर रहा है हमारा यहाँ पे, जी। इलेक्ट्रिकल इम्पल्स, वो टाइम जो इलेक्ट्रिकल इम्पल्स लेता है, टेक्स टू ट्रेवल फ्रॉम साइनस नोड थ्रू द एबी नोड। याद रहेगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के पीछे, ठीक है। कि ये हमारा, तुम लोग के में नेट वगैरह चल रहा है क्या प्रॉपर, Yes मैम. तो हाँ, मैंने अब यहाँ पे रखा था फोन, मेरा चल नहीं रहा था, अब दिख रहा है। चलो जी कोई नहीं, रिटर्न तो दिख ही रहा है, मेरा फोटो भले ही नहीं आ रहा है इसमें, ठीक है जी। इलेक्ट्रिकल इम्पल्स क्या होता है, जो ये आपका ये पोटेशियम सोडियम इन सब का जब एक्सचेंज होता है ना, तो एक इलेक्ट्रिकल जो है करंट हमारे उसमें पास होता है, ठीक है। इसके बारे में थोड़ी सी डिटेल में मुझे लगा था कि शायद आप लोगों ने कर लिया होगा, बट कोई बात नहीं, कल मैं एक थोड़ा सा शॉर्ट एंड स्वीट सा बना के लेके आऊंगी, बिकॉज मेरे पास जो इसका भंडार है दैट इज इन वेरी ब्रॉड थिंग, जो कि ऑल्दो मुझे पता है आपको काम में आएगा, बट वो हम कब करेंगे, जब मैं आप लोग का 12th का सिलेबस लगभग कंप्लीट कर देंगे हम, जब इस चैप्टर पे दोबारा से आएंगे तब, ठीक है। चलो जी, एक हमारा तीसरा वाला आ जाता है जो कि आप लोगों ने अभी पढ़ लिया, QRS कॉम्प्लेक्स। यहाँ वाला तो आपको पता ही होगा। QRS कॉम्प्लेक्स में क्या होता है हमारा, वेंट्रिकुलर, Depolarization of ventricle. हाँ जी, वेंट्रिकुलर डीपोलराइजेशन, ठीक है। एंड इसको हम क्या कहते हैं, कॉन्ट्रैक्शन भी कहते हैं। चलो जी, बिल्कुल सही बात कही आपने। अब पहुंच जाओ, जैसे अभी हमने क्या किया, हमने ये वाला पढ़ा, खुद से सोचो, जब PR सेगमेंट पढ़ा तो दूसरी सेगमेंट कौन सी होगी हमारी, PR. segment. हाँ, मुझे पता था यही बोलोगे, बट अफसोस की बात है कि दूसरी सेगमेंट हमारी ST सेगमेंट होती है। चलो जी, थैंक गॉड हमारे यहाँ लाइट आ गई। चलो, फोर्थ हमारी जो सेगमेंट आती है बच्चा जी, उसका नाम है ST सेगमेंट। अब यहाँ पे क्या हो रहा होगा, कोई जरा सा आइडिया, इट रिप्रेजेंट्स द टाइम पीरियड, कौन सा टाइम पीरियड होता होगा यहाँ पे,
थोड़ा सा सोचो, यहाँ पे डीपोलराइजेशन हो रहा है, नेक्स्ट स्टेप पे हमारा रीपोलराइजेशन होगा, तो ये कौन सा टाइम पीरियड होगा? हाँ जी डोरेमोन जी, आज मैं फिलहाल अपने घर में हूँ, अपने एक्चुअल घर में। खाना नहीं खाया, उसने खाना नहीं खाया भाई। चलो जी, द टाइम, मनीषा जी खाना खा लो भाई। द नो टाइम मैम, पीरियड ऑफ खाई तो बोल रही हूँ। रीपोलराइज्ड वेंट्रिकल, ये वो टाइम पीरियड होगा जब हमारी जो वेंट्रिकल हो रही होगी वो डीपोलराइज हो रही होगी, क्योंकि अब हमारा नेक्स्ट स्टेप कहाँ पे इसमें क्या जाता है? एसटी के बाद हमने कौन सा पढ़ना था? एसटी के बाद हमारा shift आता है, हाँ जी बिल्कुल सही, टी वेव। ठीक है, और टी वेव में हमारा क्या हो रहा था? वेंट्रिकुलर रीपोलराइजेशन, बिल्कुल सही मैम। अब आ जाइए जी, हमारा किस में आ जाता है जो मैंने आपको एक अलग से बताई, दैट इज योर यू वेव। क्या हो रहा होगा यू वेव में? कृष्णा जी आपने बताया था शायद इसका आंसर। क्या होता है यू वेव में? कोई भी बच्चा जो थोड़ा सा आंसर दे पाए। ये एक्चुअली ना एक रियल उसमें नहीं मानी जाती, इसीलिए जब हमारा ईसीजी आता है ना तो हम बेसिकली पीक्यूआरएसटी ही देखते हैं, बट इसको क्या बोलते हैं ना, एक हाइपोथाइज बोलते हैं। यहाँ पे क्या हो रहा है? रीपोलराइजेशन हो रहा होता है। मैम हाइपोथाइज मतलब? हाइपोथाइज मतलब कि ऐसे विजुअलाइज कर लेना, ठीक है, कि ऐसा भी होता होगा, एक्चुअली दिख नहीं रहा है बट हाँ ऐसा होता होगा, इसको हम कहते हैं हाइपोथेसिस। ठीक है, तो यहाँ पे हाइपोथेसिस हम किसका कर रहे होते हैं? रीपोलराइजेशन ऑफ इंटर वेंट्रिकुलर सेप्टम का। ठीक है जी, ठीक है, मोस्टली इसको कहा जाता है कि ये एब्सेंट ही होता है, बट क्या है, बहुत सारे टाइम पे एग्जाम में जो है क्वेश्चन इससे पूछ लिया जाता है और बच्चे जाते हैं फंस। आपको पता होना चाहिए कि यू वेव क्या है, एक हाइपोथेसिस है जिसमें ऐसा माना जाता है कि रीपोलराइजेशन होता है हमारे इंटर वेंट्रिकुलर सेप्टम्स का। ठीक है जी, यस मैम। मैम ये एब्सेंट क्यों लिखा आपने? बिकॉज इसका जो वेव है ना वो बहुत क्लियरली दिखता नहीं है, बहुत ही रेयर उसमें होता होगा कि दिख जाता है, वरना जो हमारी जो मेन वेव दिखती है ना बच्चा जी, वो यही दिखती है जो आपके लिए बनाई गई है। देखा मैंने जो आपकी यू वेव बनाई है कितनी हल्की सी बनाई है, क्योंकि वो क्या है, एक हाइपोथेसिस वाला कहानी है, इसलिए बहुत कम है, जो मतलब बहुत कम टाइम पे होता है जब वो रिपोर्ट की जाती है। यस। ठीक है जी, ये बताओ जी, 6 के 6 पॉइंट्स रट गए हैं आपको? यस Yes, ma'am. मैम। मेरे अकॉर्डिंग इसमें आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए, बिकॉज आपसे जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे ना वो इस पर्टिकुलर चार्ट के अलावा कहीं से पूछे जाएंगे नहीं। ठीक है जी, चलो जी, अब देखिए आप लोगों ने 6th वाले में डोरेमोन जी, बस मैंने इतना बताया है कि यू वेव करके एक है ना हमारी इसमें वेव आती है, जो कि हमारी कहाँ टी वेव के बाद में रिपोर्ट की गई है। बहुत टाइम बहुत सारे साइंटिस्ट ने क्या इसको रिपोर्ट किया है, बट बहुत सारे साइंटिस्ट ये भी कहते हैं कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है, सब कुछ बकवास है। बट खुद से सोचो कि यहाँ पे क्या चल रहा होगा, यहाँ पे हमारा रीपोलराइजेशन जो है वो चलता है। ठीक है, बट क्या है, ये सिर्फ एक हाइपोथेसिस है, इसीलिए हम इसको क्या बोलते हैं, एक्चुअली में जो क्या है आपसे जब पूछा जाता है तो आप स्टार्टिंग के 5 जो ये वाले पॉइंट्स है यही बताते हैं कि 2 सेगमेंट्स है हमारे में, 2 वेव है और एक कॉम्प्लेक्स है। यू वेव को जब आपसे पूछा जाता है आप तभी बता देते हैं, या फिर जो कुछ कुछ बच्चे होते हैं ना वो स्मार्ट बच्चे क्लास के, वो अपना आंसर देने के लिए इसको क्या बोलते हैं, देते हैं। चलो जी, अब हम पहुंच जाते हैं अपने इस वाले पार्ट पे कि कहाँ पे क्या हो रहा है। देखो जी, ये रही आपकी साइकिल, सॉरी साइकिल कह रही हूँ, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। ठीक है, पी वेव, क्यू आर एस, जिसको हम क्या बोलते हैं, वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन भी कहते हैं। थैंक यू जी डोरेमोन जी। और ये था हमारा टी वेव। अब आपको क्या करना है, अभी जो आपने लास्ट क्लास में आपको मैम ने कार्डियक साइकिल समझाई है और मैंने जो आपको इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ बनाया है, दोनों का क्या करना है, फ्यूजन करना है आपने यहाँ पे। यहाँ पे आपको अगर याद हो तो सबसे पहले हमारा क्या होता है, एरिड, सॉरी कौन सा कलर, ब्लू। ठीक है, एट्रियोल सिस्टोल जो है सबसे पहले हमारा यहाँ पे स्टार्ट होता है। इसकी वजह से क्या होता है, एट्रियल में हमारे कॉन्ट्रैक्शन होता है, जिसकी वजह से जो हमारा ब्लड है उसको फोर्स मिलता है कि वो कहाँ जाए, वेंट्रिकल्स में जाए। और ये कहानी कहाँ चल रही है हमारी, ये कहानी चल रही है मैम पी वेव में। अभी जस्ट हम पढ़ के आए हैं एट्रिया डीपोलराइजेशन, हमने जिसको कहा था कि एट्रियल का कॉन्ट्रैक्शन होता है यहाँ पे।
ये वाला जो 2 पार्ट था ना बच्चे जी, इसको भी बहुत ही अच्छे से देखते हुए रहिए, ठीक है। भले ही बहुत छोटे छोटे से पार्ट्स हैं, बट दे आर वेरी इंपॉर्टेंट। देख रहे हो कि पी जो हमारा ये वाला है एट्रियल डायस्टोल का टाइम पीरियड कितना शॉर्ट इसमें अभी पहले स्टार्टिंग में दिया है। फिर हमारा एक्चुअल में क्या है, एट्रियल सिस्टोल का जो टाइम पीरियड है ना, दैट इज वेरी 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 शॉर्ट, ठीक है। ये बहुत ही छोटा सा, मतलब कहते हैं ना 0.2 सेकेंड आई गेस इसको कहा जाता है, ठीक है, कि 1 भी नहीं 0.2 सेकेंड के अंदर ये हमारा हो जाता है। अच्छा, हमारा जो हर्ट है वो कितने सेकेंड्स में एक बार बीट करता है? 0.8। 0.8 सेकंड। तो आपको खुद से क्या करना है, इसका कैलकुलेशन निकालना है। आप खुद से सोचो कि ये अगर हमारा हमने कहा कि 0.8 टाइम हमारा हर्ट करता है, ठीक है, तो एट्रियल में सिस्टोल वाला कितना कर रहा है? मैंने कहा आपको 0.2, यही कहा, हाँ जी, ठीक है। तो हमारा एट्रियल डायस्टोल कितना चल रहा होगा? 0.6। 0.6, ठीक है। ये सारी चीजें आप ऐसे करके लिंक करोगे इसमें कि ये रहा हमारा एट्रियल सिस्टोल, यहाँ पे हमारा पी वेव चल रहा है, और इसी पर्टिकुलर पी वेव के अंदर अंदर ही हमारा एट्रियल डायस्टोल में भी आ गया है और सिस्टोल में भी आ गया है। और उल्टी कहानी चल रही है हमारी किसके साथ? वेंट्रिकुलर डायस्टोल के साथ, ठीक है। कि वेंट्रिकुलर डायस्टोल जो है, इनका जो यहाँ पे पार्ट है वो क्या है, थोड़ा सा अलग है, थोड़ा क्या इनफैक्ट काफी अलग है हमारा एट्रियल डायस्टोल और सिस्टोल के। इसका जो आप यहाँ पे देख रहे हो कि बाकी जितना भी हमारा ये है क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स के बाद से हमारा एट्रियल डायस्टोल क्या है, पूरे को कवर कर रहा है। बट यहाँ पे वेंट्रिकुलर सिस्टोल क्या है, सिर्फ हमारा क्या बोलते हैं क्यूआरएस टी तक पहुंच रहा है, और टी के बाद वो फिर से वेंट्रिकुलर डायस्टोल में पहुंच जाता है, ठीक है। ये छोटे छोटे से बड़े पॉइंट्स है ये दोनों, बट दोनों के दोनों क्या बड़े ही एग्जाम में प्रॉब्लम ले आते हैं अगर आपने इसको नहीं एक बार भी नहीं देखा है तो। ऑल्दो इसमें बहुत ज्यादा कुछ रॉकेट साइंस नहीं है। पहला आपको बिल्कुल क्लियर है अपने एंड से आई गेस, कि पहले में हमारा क्या हो रहा है, एट्रियल सिस्टोल हो रहा है, जहाँ पे एट्रियल हमारा कॉन्ट्रैक्ट करता है और वो क्या बोलते हैं ब्लड को फोर्स करता है कि वो वेंट्रिकल में जाए, ठीक है। अब जब वो वेंट्रिकल में आ गया ब्लड, तो ये हमारा, इसको हम कहते हैं फर्स्ट फेज, वेंट्रिकुलर का पहला फेज, जहां पे क्या है वेंट्रिकल का कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, और ये क्या करेगा, पुशेस एवी वॉल्व्स क्लोज्ड, ठीक है। ये ब्लड को आगे पुश करेगा और हमारी जो एवी वॉल्व है, एट्रियल वॉल्व, वो हमारी यहाँ पे क्लोज्ड है। नेक्स्ट हमारा क्या है, इसका सेकेंड फेज, इसमें हमारी सेमिल्यूनर वॉल्व जो है वो ओपन हो जाएगी एंड ब्लड हमारा क्या हो जाएगा, इजेक्ट कर जाएगा, यहाँ से पास कर जाएगा। नेक्स्ट आता है क्या, देखो जी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आज की क्लास में शायद इसकी मैं आपको साइकिल फॉर्म में नहीं प्रेजेंट होगा, बट कल के लिए मैं आपके लिए क्या बना के लेके आऊंगी, क्योंकि अभी हमारे पास क्या 10 मिनट का ही टाइम बचा है। 10 मिनट में अगर साइकिल में बनाने लगूंगी तो फिर तो हमारा हो गया, ठीक है। ये रहा हमारा वेंट्रिकुलर डायस्टोल, इसको हम अर्ली फेज भी कहते हैं। यहाँ पे भी क्या हो गया, हमारा सेमिल्यूनर वॉल्स हमारी क्लोज हो गई एंड ब्लड हमारा फ्लो कर जाएगा आर्टरिया में, सब कुछ हमारा क्या यहाँ पे रिलैक्स हो गया। एंड लास्ट आ जाता है हमारा फिर से वेंट्रिकुलर डायस्टोल का ही कौन सा, लेट फेज। चैम्बर सारे रिलैक्स हो गए हैं और ब्लड फिल हो गया है एंड वेंट्रिकल्स कैसे हैं बच्चे जी, पैसिवली है, ठीक है जी। थोड़ा सा टफ है, बट क्या है इतना भी ज्यादा टफ नहीं है, सिर्फ आपको 4 से 5 बार इसको देखना है कि यहाँ पे हो क्या रहा है। अब हम लोग एक्चुअली में पढ़ लेते हैं कि ब्लड वेसल्स क्या हैं, ठीक है। जितना अभी तक आपने सारा कहानी पढ़ा वो एक्चुअली में क्या है, ठीक है। तो ब्लड वेसल्स हमारी क्या है, दे आर नेटवर्क्स ऑफ हॉलो ट्यूब। आपको पता होना चाहिए कैसी होती है अंदर से, हमारी जो ब्लड वेसल्स होती है कैसी होती है अंदर से एक्चुअली में, हॉलो ट्यूब। हॉलो ट्यूब होती है। हॉलो ट्यूब मतलब क्या, कि वो अंदर से खोखली होती है यूजुअली, जैसे हमारा वो नहीं होता क्या बोलते हैं क्या बोलते हैं पाइप, ठीक है। हमारा जैसा पाइप होता है, ये लगभग क्या होती है, वैसी ही आपकी बनी होती है। अब अगर आप एग्जैक्ट इसके बारे में पूछो तो मैं आपको बताती हूँ कि ये हमारी जो ट्यूब्स होती हैं, हाँ जी बिल्कुल सही रजित जी, एक का टाइम देना, बस ये वाला डायग्राम बना देते हैं, बाकी मैं कल डायग्राम जब बना के लेके आऊंगी तब आप लोग को थोड़ा सा इसको समझा दूंगी। ठीक है जी, इसके अंदर हमारी क्या है, रेड कलर ही ले लेते हैं क्योंकि ब्लड है। दूसरी हमारी आ जाती है ये,
बस इसके अंदर एक हमारी रह जाती है लास्ट, कौन सी? अब किसी भी बच्चे को इसका जो नाम है वो नाम वगैरह कुछ पता है क्या? क्या क्या नाम होते होंगे इस वाले पर्टिकुलर पॉइंट को के बेसिस पे हम कहते हैं कि ये हॉलो होती है, इन सब के बेसिस पे नहीं। और डोरेमोन जी इसकी फोटो शायद तुम्हारी एनसीईआरटी, मेरे पास अभी मैंने एक्चुअली अनपैकिंग की नहीं है, तो एनसीईआरटी में नहीं है। एनसीईआरटी में है या नहीं है? नहीं है। नहीं है मैम। कोई बात नहीं, अगर आपकी जो क्या बोलते हैं वो होगी ना, जो एक तो कोई हेल्प बुक आप लेके चलते होगे, उसमें अगर आप देखोगे ना तो आप इसको देखोगे कि इसका नाम है मैम हमारा ट्यूनिका, क्या नाम है बच्चा जी इसका? ट्यूनिका एक्सटर्ना। ठीक है, बहुत ही सिंपल सिंपल नाम है इनका। इसका नाम है ट्यूनिका मीडिया। मैं वैसे भी बहुत ज्यादा हार्ड कॉम्प्लेक्स मतलब चीजें अगर लेके भी आती हूँ तो उसको कर देती हूँ सिंप्लीफाइड वे में। और ये है हमारा ट्यूनिका इंटरना। इंटरना, ठीक है। और ये है हमारी क्या? एंडोथेलियम। ठीक है, ये एक्चुअली में आपकी जो है नॉर्मल एक जो ब्लड वेसल्स हैं वो हमारी ब्लड वेसल्स यूजुअली जो है प्रेजेंट होती है। ये चारों फॉर्म जो है मिलके बनाते हैं इसको। यूजुअली हम लोग जो क्या जब पढ़ते हैं ना, नेक्स्ट क्लास में मैं आपके लिए अच्छे से इसको लेके आऊंगी, TETMTI करके पढ़ते हैं कि ये इसकी जो क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं ना आपसे, वो पूछे जाते हैं कि इनकी थिकनेस क्या है, किसके बेसिस पे बिल के कौन सी बन रही होती है। क्योंकि जो हमारा ये आपकी जो ये क्या बोलते हैं वेंट्रिकल बनती है, आर्टरीज बनती है, देखो ये तो चारों हमारी मेन होती है। अगर आप रजित जी थोड़ी चीजें मुझे ही बता लेने दो, मैं आपको बता दूंगी, आप 1 मिनट में गूगल मार लोगे, सब आपको पता चल जाएगा। अगर हम पढ़ेंगे स्ट्रक्चर ऑफ वेंट्रिकल्स के बारे में, ठीक है, बस हल्का सा देख लो, उसके बाद हम क्लास को एंड कर देंगे, डोंट वरी, ठीक है। स्ट्रक्चर ऑफ वेंट्रिकल के बारे में, तो वेंट्रिकल में हमारी ये चारों की चारों जो लेयर्स हैं ये नहीं प्रेजेंट होगी। यहाँ पे हमारी सिर्फ प्रेजेंट होगी TE और हमारी एंडोथेलियम, इसको ई से, ठीक है। सिमिलरली अगर आप पढ़ रहे हो स्ट्रक्चर ऑफ हमारी आर्ट्रियोल्स के बारे में, तो यहाँ पे क्या होगी? यहाँ पे हमारी सिर्फ TM होगी और हमारी एंडोथेलियम। एंड फिर आती है हमारी क्या सबसे इंपॉर्टेंट, वो है हमारी कैपिलरीज। TI और E। हाँ जी, ये सिर्फ बनी होती है एंडोथेलियम की। ये पार्ट जो है ना, दैट इज योर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट। अब अगर आप लोग को थोड़ा सा जानने का इच्छा है तो मैं बता देती हूँ, क्योंकि तुम लोग क्या रिस्पॉन्स पॉजिटिव देते हो, इसलिए मैं थोड़ी सी एक्स्ट्रा भी बता देती हूँ कि स्ट्रक्चर ऑफ, अगर हम लार्जेस्ट वेन की बात करें, लार्जेस्ट वेन का नाम, तो वो हमारी मिलके बनी होती है इन चारों से, जो हमारी लार्जेस्ट वेन होती है। मोहम्मद जी इतनी बार तो मैंने आपको हेल्प बुक का नाम बताया है, मैं एक ही हेल्प बुक को फॉलो करती हूँ, सिर्फ और सिर्फ इकलौती हेल्प बुक है मेरे पास। और अभी तो मेरे पास, मैंने बताया ना अनपैकिंग वगैरह नहीं किया है, तो कोई बुक नाम नहीं है, बट क्या नाम था, एवरी मेंस करके है ना, हाँ जी, मैं एक एवरी मेंस की जो बुक है वो यूजुअली फॉलो करती हूँ। हाँ, और मैं स्टार्टिंग से सारे बच्चों को वही बताती हूँ कि आप लोग वही वाली बुक, अगर आपको परचेज करने का मन है बहुत ज्यादा, थोड़ा सा पढ़ने का जैसे कहते हैं, क्योंकि थोड़ा सा एक्स्ट्रा नहीं पढ़ोगे तो फिर कोई एग्जाम निकाल नहीं पाओगे, ठीक है। मतलब एनसीईआरटी तो पढ़ना ही पढ़ना है, बट उसके अलावा आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा पढ़ना ही पड़ेगा, ठीक है। स्ट्रक्चर ऑफ हमारी मस्कुलर जितनी भी आर्टरीज होती है उनका भी यही होता है, और हमारी मतलब वेन्स में भी जो है वो यही प्रेजेंट है। इन सबका तो हमने बता ही दिया, ठीक है। ये 6 के 6 आपको याद होने चाहिए, 5 सॉरी, ये 5 के 5 आपको याद होने चाहिए कि हमारी जो हार्ट है वो किससे मिलके बना है। एक्चुअली में जो हमारी ब्लड वेसल्स है वो किससे मिलके बनी है, कहाँ है पीछे? चलो जी, थोड़ा सा एक बार आप हमें फटाफट रीडिंग मारते हुए चलते हैं। यस मैम। डोरेमोन जी इतना सारा तो सपोर्ट मटेरियल अवंती वाले डालते हैं, तुम एक बार कभी जाके देखते भी हो उसे? सही से बताना, कितने बच्चों ने जेन्युइनली जाके, जितना भी अवंती ने ऑनलाइन वो मटेरियल प्रोवाइड किया हुआ है, जाके देखा है? यस मैम, देखा है। हाँ, और अगर आप, पता है मनीषा, सही से बताना, अगर आपने उसको देखा होगा तो क्या आप सारा का सारा कंप्लीट कर पा रहे होगे? नहीं जी बच्चा, हमारे पास क्या है, एक पूरी की पूरी टीम पड़ी हुई है जो कि क्या है, इसी चीज के लिए है, ठीक है। वो फटाफट से आपको जो है चीजें जो है डालती रहती है, क्योंकि टीचर्स के पास क्या बहुत सारा काम दिया होता है, नोट्स बनाना, स्टूडेंट्स के लिए क्लास को प्रिपेयर करना, बहुत सारे। तो इसके लिए पर्टिकुलर एक टेक्निकल टीम रखी हुई है जो इन सब चीजों को हर वीक अपडेट करती है।
एंड मेरे अकॉर्डिंग ऐसा नहीं है कि चीजें अपडेट नहीं होती है, अभी एक हफ्ते से मैंने नहीं देखा है, बट यूजुअली सारी चीजें जो है आपकी अपडेट करी जाती हैं। ठीक है, एक बार जाके उसको देखो, नहीं मिलता है तो फिर अपने दोस्तों से थोड़ा बहुत पहले पूछो, अगर वो भी नहीं बता पाते हैं फिर आप मेरे पास आइए। अभी मैं अपना फोन जो है खोल वो लूंगी, फिर आप लोग के जितने भी मैसेजेस हैं, कॉल्स तो सबको नहीं करूंगी, बहुत कॉल्स है क्योंकि, बट हाँ मैसेजेस मैं सबके रिप्लाई कर लूंगी, डोंट वरी। चलो जी, एक बार बस हम इनको फटाफट से देख लेते हैं 2-4 स्लाइड, उसके बाद आपकी जो क्लास है वो बाइंड अप कर देंगे। ठीक है मोहम्मद जी, ऐसा कैसे हो सकता है? क्या कह रहे हो जी? मैम लास्ट टॉपिक यही करा दीजिए, फिर वो करा देंगे। हाँ बस यही वाला करा देते हैं, उसके बाद हम क्या है बोलते हैं अगली नेक्स्ट क्लास में ना मैं बहुत सारा चीजें लिख के लेके आऊंगी पहले से ही, या जो है एटलीस्ट जो इमेजेस है ना वो गूगल से डाल के लाऊंगी, तो दैट मैं पढ़ाने में आसान रहे, वरना एक बार मैं बनाऊंगी फिर बताऊंगी तो बहुत टाइम वेस्ट होगा। चलो ये हमने क्या पढ़ लिया कि ये हमारा क्या है, एक नेटवर्क है किसका, हॉलो ट्यूब्स का, जो कि क्या करते हैं, ट्रांसपोर्ट करते हैं ब्लड को एंटायर बॉडी में। बहुत ही सिंपल सी बात है, हम लोगों ने पढ़ी हुई है, कोई नई चीज नहीं बताई है। द ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम में क्या क्या प्रेजेंट है, हार्ट प्रेजेंट है, ब्लड सेल्स प्रेजेंट है, लिम्फेटिक सिस्टम प्रेजेंट है, एंड नेटवर्क ऑफ ब्लड वेसल्स जो कि पूरे तरीके से इर्द गिर्द हर जगह पे फैली हुई हैं। इनके हैं दीज 4 मेन ऑर्गन्स हैव स्पेसिफिक रोल्स, और बहुत अच्छे से आपको क्या है इनके स्पेसिफिक रोल जो है पता है। ठीक है, और ये आपको पता होना चाहिए एक साथ काम करते हैं, ऐसा नहीं चलेगा कि एक ने अगर काम नहीं किया है तो दूसरा उसके बदले का काम कर देगा, वो क्या कर देगा, एक प्रॉब्लम कॉज कर देगा। और आपको पता है हार्ट की डिसीजेस इंडिया में क्योर करना इज, जैसे कहते हैं ना, नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल वाला काम है, या फिर क्या बहुत ही हाई अमाउंट ऑफ रोकड़ा चाहिए। ठीक है, फिर क्या है, ब्लड वेसल्स कैरी ब्लड वेसल्स कैरी ब्लड इन बोथ डायरेक्शन, ये भी आपको पता है। दैट इज, एक बार आपको पता है कि वो सारे जितने भी बॉडी पार्ट्स हैं वहां से हार्ट पे लेके आता है, फिर हार्ट में वही लंग्स के पास जा के एक्सचेंज होता है, फिर वहां से क्या दोबारा से बॉडी पार्ट में डिस्ट्रीब्यूट होता है। ये वाला पार्ट भी जो है आप क्या है कर चुके हो, देख लो जी। जो मैंने आपको बताया था ये आपके इसमें भी प्रेजेंट है। हमारे पास क्या 3 टाइप की मेन चीजें हैं, आर्टरीज, वेन्स एंड कैपिलरीज। 3 लेयर प्रेजेंट है हमारे पास, कौन सी, ट्यूनिका, इंटिमा दिया हुआ है, हमने इंटरना पढ़ा हुआ है, बोथ आर फाइन। ठीक है, ट्यूनिका मीडिया एंड ट्यूनिका एक्सटर्ना। ट्यूनिका इंटीनिया जैसा उसका नाम बता रहा है क्या है, इंटरनल। ठीक है, इनर लाइनिंग को हम कहेंगे, ये देखो जो आपको यहाँ पे दिख रही है, ठीक है, इसको हम कहते हैं ट्यूनिका इंटिमा। इंटिमा इंटरना, जो भी आपको वर्ड याद रह जाए एग्जाम के लिए आप उसको कर सकते हो। ये कैसा है, लाइन किससे मिलके बना हुआ है, इंपॉर्टेंट चीज, इनर लाइनिंग ऑफ स्क्वैमस एंडोथेलियम। ठीक है, फिर आता है हमारा ट्यूनिका मीडिया, जो कि किससे बना हुआ है, मिडिल लेयर ऑफ स्मूथ मसल्स एंड हमारे इलास्टिक फाइबर्स है। लास्ट आ जाता है हमारा ट्यूनिका एक्सटर्ना, ये क्या है, सबसे बाहर की लेयर, और आपको देख रही है कितनी अच्छी खासी मोटी है, मोस्टली बनी होती है किसकी, फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यूज से, जो कि कोलेजन के साथ मिलके बनी होती है। ठीक है, और ये आपको सामने दिख ही रही है कि ट्यूनिका मीडिया जो है वो वेन्स में पतली होती है इस कंपैरिजन अगर हम करते हैं बाकी से। ठीक है, मैंने वैसे आपको जो चीजें हैं, अगर आप ये डायग्राम भी याद कर लोगे ना, दिस इज ऑल्सो मोर देन इनफ फॉर यू। ठीक है जी, चलो जी, अब ये रही हमारे क्या बोलते हैं इनके डिफरेंसेस वाली कहानी, बट डिफरेंसेस वाली कहानी हम लोग करेंगे कब, कल करेंगे इस वाले पर्टिकुलर चैप्टर को खत्म हम। यस मैम। तो आज के लिए आपके पास बस 4 या 5 स्लाइड्स ही हैं, बट कल हम क्या है इसके बहुत सारे करने वाले हैं, क्वेश्चन आंसर्स भी, और जो मैं आपको थोड़ा सा और एक्स्ट्रा जो पढ़ाना चाहती थी, मेरा बड़ा मन था, मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में कि मेरे को ये चैप्टर बहुत अच्छा लगता है, बट समहाउ वो हो नहीं पाया। तो हम कल वो वाला जो पार्ट भी है एक्स्ट्रा वाला जो थोड़ा सा हम पढ़ाना